आज हम स्टोन से बैठकर बनाएंगे। इस पिक्चर में स्टोन है यार, अब हम इसमें येस करा करते हैं। कैसे येस करा करते हैं? इसका सूख चुका है, अब हम इसका ये उठा दिया। अब हम इसमें ब्लैक कलर करते हैं, अब हम इसमें डॉट्स बनाते हैं। देखो गाइस कितना कितना सुंदर लग रहा है। सुना है तो सब्सक्राइब करें, इसके